الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاه ربي زدني علما محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عربی کے بنیادی دروس کی اس سیریز میں اور ایک بنیادی سبق لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں. یوں تو ہر زبان سیکھنے کے لیے انسان کو زبان کے اعتبار سے کچھ بنیادی باتوں، کچھ بنیادی قاعدوں، کچھ قواعد و ضوابط کو ازبر کرنا، جان لینا بہت ہی ضروری ہوتا ہے. وہی معاملہ عربی زبان کا بھی ہے کہ جب بھی ہم اس زبان کو سیکھنے کی سعی کرتے ہیں تو ہمیں کچھ قواعد و ضوابط سے خود کو آشنا کرنا پڑتا ہے. تو انہی قواعد کے اعتبار سے آپ کے سامنے پچھلے کچھ ہفتوں سے حاضر ہو رہا ہوں. ہر روز ایک نیا درس لے کر آپ کی خدمت میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کو اس انداز سے پیش کیا جائے کہ آپ کے لیے سمجھنے میں آسان، یاد رکھنے میں بھی آسان، اور پھر جو اس کی اصل ہے وہ کہ اس کو زبان اور ادب اور قرآن و کریم اور احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ان چیزوں کی امپلیکیشن جو ہے ان کو آپ سمجھ سکیں. تو آج اور ایک بنیادی درس لے کر میں آپ کے سامنے آیا ہوں. تو آج کا جو درس ہے اس کا عنوان ہے حرف الجر، یا ہم کہتے ہیں حرف جار، یا کہتے ہیں حروف الجار وغیرہ. تو یہ جو حروف جار ہیں، یوں تو گننے کے اعتبار سے یہ 17-14 وغیرہ ہماری کتابوں میں ہم دیکھتے ہیں، تو لیکن یہاں آج جن کی بات ہوگی وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وہ ہے با، تا، کیف، لام، واو، منذ، مض، خلا، رب، حاشا، من، ادا، فی، ان، علا، حتی، الا. یہ وہ حروف جار ہیں جو جب کسی اسم پر داخل ہوتے ہیں، یا جب یوں کہیں گے کہ اگر یہ اسم سے پہلے آتے ہیں تو یہ اسم کے اعرابی حالت کو تبدیل کرتے ہیں. اگر اس پر دو پیش یا ایک پیش ہو تو اس کو یہ کسرہ جار میں تبدیل کر دیتے ہیں. اسی طرح اگر تثنیہ ہو، الف نون کے ساتھ ہو اور اس سے پہلے حرف جر داخل ہو تو اس کو یہ یا نون ما قبل مخطوم میں تبدیل کر دیتا ہے. گھبرائیے نہیں، میں اچھی طرح سے آپ کو ایگزامپلس کے ساتھ سمجھاؤں گا. تو اسی طرح اگر یہ جمع سالم سے پہلے داخل ہو جائیں تو اس کے واو نون کو یہ یا نون ما قبل مقصور کے ساتھ بدل دیتے ہیں. یعنی حروف جار ان حروف کو کہتے ہیں جو اسم پر داخل ہو کر اس کی اعرابی حالت کو مجرور کر دیتے ہیں، یعنی اس کو مجرور بنا دیتے ہیں. کسرہ داخل ہوتی ہے، جیسے ہمارے پاس الولد ہے تو اس کے پہلے اگر ہم حرف جار میں سے لام لائیں تو ہم کہیں گے للولد، الولد تھا، آخر پہ پی ایچ تھا، لام کی وجہ سے جو کہ حرف جر ہے اس کی وجہ سے آخر پہ پی ایچ کی جگہ کسرہ نے لی، تو ہم کہیں گے للولد، لڑکے کے لیے. اسی طرح اللہ ہے، ہم قسم کے لیے
बोलते हैं, कश्मीरी में भी बोलते हैं बिल्ला बिल्लाही, तो बी की वजह से अल्लाह का पेश कसरा में तब्दील हो गया, बिल्लाही हो गया। इसी तरह और एक लफ्ज़ है, हर्फ है वाव, जो भी कसम के लिए आता है उसको हम बोलते हैं वल्लाही, अल्लाह की कसम। तो ये अरबी हालत को चेंज करते हैं। इसी तरह अल वलदु की जगह अगर हमारे पास हो अल वलदानि, तो हमें पता है कि तस्निया का अराब रफी हालत में लिप के साथ होता है, और अगर इसके पहले वही लाम दाखिल किया जाए जो मैंने अभी अल वलदु के पहले किया था, अल वलदु से लिल वलदी, तो यहाँ क्या होगा, अल वलदानि से लिल वलदैनि, अल वलदान मरफू हालत लिल वलदैनि, तो ये जरी हालत है, हालत जरी है दो लड़कों के लिए। इसी तरह अल मुस्लिमून न, मैंने बोला था जमा सालिम है, तो लिल मुस्लिमीन, जैसे कि आप अपने मसाजिद में देखते होंगे या कुरान आप खोलते होंगे तो वहाँ पढ़ते हैं इन्ना सलाता कानत अलल मुमिनीन किताबम मौकूता अलल मुमिनीन, तो असल में क्या था मुमिनून रफी हालत में, तो आला हरफ जर आया तो इसकी वजह से बन गया अलल मुमिनीन। तो इसी तरह ये जो हरूफ हैं ये जब किसी इस्म पर दाखिल होते हैं तो उसकी अरबी हालत को चेंज करते हैं, चाहे वो हालत रफ़ी में हो हालत नस्बी में हो, तो उसको हालत जरी में बदा देते हैं। तो इंशाल्लाह आज हम इस दरस में ये सीखेंगे कि ये जो हरूफ मैंने आपके सामने पढ़े बा ता कैफ लाम वाव मुंज मुल खला रुब हाशा मिन अदा फी अन अला हत्ता इला, ये असल में एक अशार में आप याद कर सकते हैं, जैसे बाओ ताओ कैफो लामो वाओ मुजो मुज खला रुब हाशा मिन अदा फी अन अला हत्ता इला। याद रखने के लिए आप इसको बार बार दोहराएं अपने मोबाइल स्क्रीन पे या जहाँ से भी आप इसको देख रहे हैं, तो इसको आप याद कर सकते हैं। अब मैं इन हरूफ की जो वजह हैं जिसके लिए इस्तेमाल होते हैं वो आपके सामने बयान करूँगा। पहले जो हरूफ मैंने दो बतलाए बा और ता और इसी के साथ वाव, ये तीन हरूफ जो है ये तीनों हरूफ आम तौर पे कसम के लिए इस्तेमाल होते हैं, जैसे हम कहते हैं बिल्लाह वल्लाह तल्लाह, बिल्लाह भी अल्लाह की कसम, वल्लाह भी अल्लाह की कसम और तल्लाह भी अल्लाह की कसम, या जिस तरह आप बोलते हैं कुरान में देखते हैं वज़ुहा, इसी तरह वश्शम्स वज़ुहाहा, इसी तरह वल्कमरी इज़ा तलाहा वल्फज्र, तो आप देखते हैं इस वाव की जगह वजह से हर जगह आप क्या कहते हैं कसरा देखेंगे, हालत जरी देखेंगे, और ये तो हुआ अराब की हालत से क्या करता है दूसरा, और ये कसम के लिए आता है। इसी तरह बिल्लाह बिलमुमिनीन रऊफुर रहीम, असल में था मुमिनून तो बी की वजह से बिलमुमिनीन, और इसी के तरह तल्लाह अल्लाह की कसम, तो ता वाव और बा ये क्या होते हैं, ये हरफ कसम होते हैं, ये कसम के लिए बोले जाते हैं, और ये अरबी हालत में आखिर इस्म के आखिर को मजरूर बना देते हैं और मानवीय एतबार से कसम के लिए आते हैं। हमने तीन हरफ सीखे, अब आगे देखेंगे हम, जैसे कभी ये जो बा है कसम के बगैर भी इस्तेमाल होता है, जैसे इस्तियानत के लिए मदद के लिए, मैं कहता हूँ कतब तो बिल कलम, मैंने कलम से लिखा, कतब तो बिल कलम, मैंने कलम से लिखा, असल मुराद मैंने कलम की मदद से लिखा, या काटा तो मैंने काटा बिस्किन, आज जब आप ये तरबूजे वबरूजे इस रमज़ान के महीने में काटते होंगे तो सिकीन से काटते हैं, छुरी से काटते हैं, तो काटा तो बिस्किन, मैंने छुरी से काटा या मैंने चाकू से काटा। इसी तरह का और एक हर्फ है जो तशबीह के लिए आता है, किसी चीज़ को किसी चीज़ की जैसा ठहराने के लिए आता है, हम कहते हैं अल इल्मु कन्नूर, कन्नूरी कन्नूरी, इल्म नूर जैसा है, रोशनी जैसा है,
जब हम कहते हैं किसी को अंतकल असद, आप शेरशे से हो, तो क्या जब हम किसी को किसी चीज़ से तशबीह देते हैं तो जिस चीज़ की साथ तशबीह देती है उसको ये मजरूर बनाता है। जैसे अंत कल असद, कल असद असद में था अल असद, तो क्या की वजह से बन गया अल असद, इसकी अरबी हालत चेंज हो गई, जर हो गया। इसी तरह लि, लि आता है इख्तिसास के लिए, किसी चीज़ को किसी के लिए खास करने के लिए, जैसे हम कहते हैं अल अर्ज़ु लिल्लाह, ज़मीन अल्लाह के लिए है, वल हुक्म लिल्लाह, और हुक्म भी अल्लाह के लिए है। या कहते हैं कहीं पे हाज़त तुफ़ाहु लिल वालदि, ये सेब लड़के के लिए है, तो इसको किसी के लिए खास कर देने से के लिए ये मानवीय एतबार से आता है, और अरबी हालत वही कि ये आखिर को मजरूर बना देता है। या हम कहेंगे अगर तस्निया के लिए बोलेंगे हाज़त तुफ़ाहु लिल वालदैन, ये सेब दो लड़कों के लिए है, वालदान था असल मरफू हालत में, वालदैन बन गया मजरूर हालत में। इसी तरह हम कहेंगे अन्नजाहु, नजात जो है लिल मुमिनीन, असल में था मुमिनून जमा सालिम, तो मुमिनीन बन गया हालत जरी में, किसकी वजह से, ली की वजह से। यानी हरफ जर के बाद जब वाहिद आता है तो उसके आखिर पे ज़ेर आती है, और अगर तस्निया हो तो या नून माकबुल मक्तू के साथ, और अगर जमा सालिम हो तो या नून माकबुल मकसूर के साथ आता है। इसी तरह हमने जो मुंजु और मुधु, ये असल में आता है किसी वक्त को मखसूस करने के लिए, जैसे हम कहते हैं इंग्लिश में सिंस या फॉर, हाँ हुआ मरीजुन मुंजु उसबूइन, हुआ मरीजुन मुंजु उसबूइन, वो एक हफ्ते से बीमार है, उसबू कहते हैं हफ्ते को, तो मुंज की वजह से उसबू इन पे ज़ेर आ गई। अगर हमें कहा हो दो हफ्तों से बीमार है, मुंज उसबू आईन, दो हफ्तों से। इसी तरह हुआ गायबुन मुज यौमिल जुमा, वो यौम जुमा से गायब है, वो जुमे के दिन से गायब है, तो मुज की वजह से यौम पे ज़ेर आ गई, और वही ज़ेर आ गई जुमे पे भी आ रही है। तो यहाँ हमने समझा जो बा ता और वाव है ये हर्फ कस्मिया है, ये कसम के लिए आते हैं और अरबी हालत आखिर पे मजरूर बना देते हैं इसम की, जिसमें पे दाखिल होते हैं। बा के बारे में हमने ये और जाना कि ये कसम के अलावा इस्तियानत के लिए इस्तेमाल होता है, जैसे कतब तो बिल कलम, मैंने कलम से लिखा, या कता तो बिस्किन, मैंने चाकू से काटा, हाँ ज़रब तो बिल बिस्किन, ज़रब तो बिस्किन, मैंने उसको चाकू से मारा वगैरह। तो यहाँ हमने ये सीखा कि ये जो चीज़ें हैं, यहाँ तक कि हमने सीखा बा दो चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है, एक कसम के लिए और दूसरा, हाँ दूसरा होता है इस्तेमाल ये इस्तियानत के लिए, बिल कलम बिस्किन बिल यद हाँ वगैरह। इसी तरह और जो तीन अल्फाज मैंने आपके सामने पढ़े जिनमें हाशा, खला और अदा है, ये इस्तिस्ना के लिए इस्तेमाल होते हैं, जिसको हम उर्दू में तर्जमा बगैर करेंगे, इंग्लिश में विदाउट करेंगे, या सिवाय करेंगे उर्दू में, तो इसके लिए हाशा जायदिन, जायद के बगैर, हाशा वालदिन, लड़के के बगैर। इसी तरह खला मूसा, मूसा के बगैर, तो मूसा के, मूसा इसलिए बोला कि मूसा का जो अरबी हालत यहाँ मजरूर है, लेकिन वो हर्फ में जो इसमें वो दिखाई नहीं देगी। इसी तरह हम कहते हैं अदा मुहम्मदिन, मोहम्मद के बगैर। इसी तरह हम कहते हैं अदा रजुलन, आदमी के बगैर वगैरह। तो ये इस्तिस्ना के लिए आते हैं, जब किसी को मुस्तस्ना करना हो तो उसके लिए हम तीन अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, जैसे हाशा, खला और अदा। तो ये अमूमन इस्तिस्ना के लिए ही इस्तेमाल होते हैं, जब हमें किसी चीज़ का ऐसा बयान देना हो, ऐसा बयान करना हो कि हमें कहना हो किसी के बगैर, किसी के सिवाय, तो हम हाशा लगा के, खला लगा के, अदा लगा के, उसका नाम आगे जिक्र करके
या हम कहेंगे हाशल वालदैन, हाँ दो लड़कों के बगैर, हाँ सब कामयाब हो गए दो लड़कों के बगैर, सब बीमार हो गए दो लड़कों के बगैर वगैरह। तो हाशा, खला और आदा आप याद रखेंगे कि इस्तिस्ना के लिए इस्तेमाल होते हैं, जिसका माने हम बगैर, सिवाय, इंग्लिश में विदाउट करते हैं। तो यह हमने सीखा आज हाशा, अदा और खला के बारे में। इसी तरह और जो अल्फाज मैंने आपके सामने पढ़े, हरूफ जो पढ़े, उसमें रुबा है। रुबा ये किसी चीज़ की कसरत को बताने के वास्ते आता है। जैसे हम कहते हो रुबा तालिबिन नाजहुन, अक्सर तालिब इल्म कामयाब हो गए। रुबा रजुलिन गनीयुन, अक्सर आदमी मालदार है। तो रुबा कसरत बताने के लिए आता है। हम कहेंगे रुबा ताल बिन नाजहुन, रुबा तालिबिन नाजहुन, तालिबिन मजरूर रुबा की वजह से, क्योंकि रुबा हर्फ जर है। रुबा तालिबिन नाजहुन, रुबा रजुलुन रजुलिन सॉरी गनीयुन, रुबा वलदिन सालिहुन, अक्सर लड़के मालदार हैं, सॉरी अक्सर आदमी मालदार हैं और अक्सर बच्चे सालिह हैं, नेक हैं, अल्लाह करे कि हम सबको सालिह बनाएं। इसी तरह जो और हरूफ मैंने पढ़े उनमें मिन है। मिन आपको पता है, मिन अक्सर इस्तेमाल होते हैं, मिन अल मस्जिद, मिन अल सूक, मिन अल बैत। तो ये इब्तिदाई गायत के लिए आता है, इब्तिदा के लिए आता है। मिन सूक, मिन अल बैत, मिन अल मस्जिद, मिन अल हम्माम वगैरह। तो इसी तरह अला और एक लफ्ज़ है जो इस्तेला के लिए आता है, ऊपर बताने के लिए आता है। जैसे कोई हम कहेंगे छत पे हैं, मेज़ पे हैं, घर के ऊपर है, या हम कहेंगे कि यहाँ टेबल के ऊपर है। इसी तरह जहाँ भी हमें इस्तेला बताना हो तो वहाँ हम अला इस्तेमाल करते हैं। तो जैसे हम कहेंगे ज़ाइदुन अला सक़्फ़, ज़ाइद छत पर है, तो असल में था अस्सक़्फ़, तो अला की वजह से हो गया सक़्फ़। ज़ाइद छत पर है। अल कलम अला मक्तब, कलम मेज़ पर है। अज़ाइदु सॉरी ज़ाइदुन अला सक़्फ़, अल कलम अला मक्तब। तो अला की वजह से हम देखते हैं कि इसकी आखिरी हालत को क्या कहते हैं, ज़ेर होती है। तो ये मिन था और आला था, मिन इब्तिदा के लिए होता है और आला इस्तेला के लिए। इसी तरह फी, फी हम कहते हैं मैं, इसको हम अंदर बोलते हैं या इसको हम ज़र्फियत बोलेंगे, ज़र्फ के लिए आता है। तो अर रजुलु फिल बैत, आदमी घर में है। अल मालु फिल जैब, माल जैब में है। अस्समकु फिल माई, मछली पानी में है। तो फी आता है मैं बताने के लिए, किसी चीज़ के अंदर बताने के लिए, जब कोई चीज़ किसी चीज़ के अंदर हो। तो इसी तरह हमारे पास और दो अल्फाज हैं जो हम हत्ता और इला जो अभी रह गए। हत्ता इस्तेमाल होता है और इला भी इस्तेमाल होता है, या तो टू कोई एक्सटेंड बताने के लिए, या टिल वक्त का एक्सटेंड बताने के लिए, या जगह का एक्सटेंड बताने के लिए। ज़हबतु इलल मस्जिद, मैं मस्जिद तक गया। ज़हबतु इलल मदरसा, मैं मदरसे तक गया। तो इला की वजह से क्या हो गया, हाँ मदरसा। अगर तस्नीय के साथ लाएं, ज़हबतु इलल मुअल्लिमैन, मैं दो उस्तादों के पास गया। ज़हबतु इलल इमामैन, मैं दो इमामों के पास गया। ज़हबतु इलल मदरसतैन, मैं दो मदरसों की तरफ गया। तो इसी तरह हत्ता आता है वक्त की इंतहा बताने के लिए। निम्तु हत्ता ज़ुहर, मैं ज़ुहर तक सोया रहा। जैसे हम कहते हत्ता मतलाइल फज्र, फज्र के तुलू होने तक। हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, तो वहाँ बहरहाल आपको ये समझना दुश्वार हो जाएगा। तो हत्ता आता है इंतहा बताने के लिए वक्त की। कतबतु
हत्तल असर मैं असर तक लिखता रहा, मैंने असर तक लिखा वगैरह। तो ये जो हरूफ मैंने आपके सामने बा त कैफ लाम वाव मुज मुज खला बाओ ताओ कैफो लामो वाओ मुज मुज खला रुबा हाशा मिन अदा फी अन अला हता इला, 17 हरूफ जो मैंने आपके सामने आज बयान किए, ये 17 हरूफ इस्म पर दाखिल होकर उसको मजरूर बनाते हैं, जिसमें हमने सीखा कि बा ता और वाव हरफ़ कस्मिया हैं, ये कसम के लिए इस्तेमाल होते हैं, जैसे बिल्लाहि वल्लाहि तल्लाहि वश्शम्स वज़्ज़ुहाहा वल्ज़ुहा वल्लैल इज़ा सजा वल्फज्र, आप कुरान में देख सकते हैं कितनी जगह ये वाव इस्तेमाल होता है और ये अपनी अरबी हालत कैसे चेंज करता है इस्म की। तो कुरान आप खोलते रहिए और उसमें देखते रहिए। और दूसरा मैंने बा बतलाया कि बा इस्तेहानत के लिए भी इस्तेमाल होता है, जैसे कतब तो बिल कलमी मैंने कलम से लिखा, कता तो बिल सिक्कीन मैंने चाकू से काटा, ज़रब तो हो बिल यदि मैंने उसको हाथ से मारा वगैरह। इसी तरह हमने और पढ़े जो मिन होता है ये इंतहाई गायत के लिए होता है, जैसे मिन अल मस्जिद, और जो इला है ये इंतहाई गायत के लिए होता है, इला अल मस्जिद मिन अल बैत इला अल मस्जिद मिन अल मदरसा इला अल बैत। और जो हमने मुंज और मुज को पढ़ा वो हमने बतलाया कि ये वक्त का तायुन करने के लिए आते हैं, मुंज योमिन एक दिन से, मुज उसबोइन एक हफ्ते से वगैरह। इसी तरह हमने और पढ़े हाशिया अदा और खला, ये इस्तिस्ना के लिए आते हैं, आदा जैदिन जैद के बगैर, खला मोहम्मदिन मोहम्मद के बगैर, व हाशिया अब्दुल्लाहि अब्दुल्लाहि व हाशिया अब्दुल्लाहि अब्दुल्लाह के बगैर। तो यहाँ हमने सीखा। और इसी तरह हमने अला पढ़ा कि ये इस्तेला के लिए आता है, ऊपर अलल मक्तबी अलल सक्फ अलल कुर्सी अलल मिनज़दति अलल दारी वगैरह। और इसी तरह हमने फ़ी पढ़ा, फ़ी आता है मैं किसी चीज़ में, तो फ़ी में हमने पढ़ा फिल मस्जिद फिल बैत फिल मदरसा फिल हकीबा फिल जाइब वगैरह। और इसी तरह हमने हत्ता और हत्ता पढ़ा, हत्ता भी इंतहाई वक्त के लिए आता है, हत्ता ज़ुहर हमने कहा, हत्ता मतलाइल फज्र कहा वगैरह। तो ये हमने आज सीखे कि जो अल्फाज हैं बाओ ताओ कैफो लामो वावो मुज़ो मुज़खला रुब्बा हाशा मिन अदा फी अन अला हत्ता इला, तो ये जो हरूफ हैं 17 हरूफ मैंने आपके सामने पेश किए, उम्मीद है आप इनको याद करेंगे अच्छे से समझेंगे। और फिर आज जब आप इस रमज़ान के महीने में कुरान की खूब तिलावत करते होंगे तो बार बार ये आपके नज़रों से गुजरेंगे और आप इन पर गौर करते रहेंगे कि किस तरह ये अरबी हालत जो है वो चेंज करते हैं और किस तरह ये अल्फाज अगर वाहिद हों तो उनके आखिर में ये कैसे ज़ेर लाते हैं, कसरा उनको डाल देते हैं और उनको मजरूर बनाते हैं। इसी तरह जहाँ तस्निया होगा वहाँ आप यानून मा कबल मक्तू के साथ देखेंगे, और इसी तरह जहाँ पे ये जमा सालिम से पहले आए तो वहाँ आपको दिखेगा कि ये उसको यानून मा कबल मकसूर के साथ बदल देते हैं। तो आज का दर्स जो हमने सीखा वो कि हरूफ जार उन हरूफ को कहते हैं जो किसी इस्म पर दाखिल होकर उसको मजरूर बना देते हैं, और इनकी तादाद चूँकि मैंने 17 आपके सामने बता दिए, इसके अलावा भी कुछ और अल्फाज जो इस्तेमाल होते हैं जो इस्म को जर देते हैं, तो इंशाल्लाह अगले दुरूस में वो चीज़ें भी सामने आएंगी। तो आज जो हमने सीखा कि ये जो अल्फाज हैं ये इस्म पर दाखिल होकर उसको मजरूर बनाते हैं, और है कितने ये अभी ये 17 है, बा ता कैफ लाम वाव मुज मुज खला रुब हाशा मिन अदा फी अन अला हता इला। और इसमें हमने ये सीखा कि बा ता वाव कसम के लिए आते हैं और बा इसके अलावा इस्तेआनत के लिए इस्तेमाल होता है। इसी तरह हमने 3 सीखे, अदा
हाशिया और खला के इस्तिस्ना के लिए आते हैं। इसी तरह हमने सीखा जो फी है वो मैं बताने के लिए आता है, किसी चीज़ का के अंदर का हाल बताने के लिए आता है। इसी तरह हमने हत्ता और इला जो सीखा वो इंतहाई गायत के लिए इस्तेमाल होते हैं, जैसे इलल मस्जिद, मस्जिद तक, हत्ता ज़ुहर, ज़ुहर तक वगैरह। इसी तरह हमने रुबा जो वो अक्सरियत बताने के लिए आता है, कसरत बताने के लिए आता है। रुबा तालिबिन नाजिहुन, अक्सर तालिबे इल्म कामयाब हुए। रुबा फलाहिन नाजिहुन, अक्सर किसान लोग कामयाब हो गए। तो ये कुछ हरूफ थे जो आप आज आपके सामने रख दिए गए कि ये हरूफ जार कहलाते हैं, उनको याद करना है। उसके बाद इसकी जो अमल दखल है उसको समझना है कि ये वाहिद के पहले दाखिल हो जाएं तो उसको आखिर पे कसरा देते हैं, तस्निया के आखिर पे या नून माकूल मखतू की हालत में ला देते हैं, उसको मजरूर बनाते हैं। और जो जमा में, जमा सालिम में हालत जार होती है, हालत मजरूरी हालत होती है, तो उसमें वो या नून माकूल मखसूर के साथ होती है। बिलमुमिनीन, अलल मुस्लिमीन, इलल मुस्लिमीन वगैरह। तो आज हमने इंशाल्लाह ये सीखा कि हरफ जार जब इस पे दाखिल होते हैं तो उसको मजरूर बना देते हैं, और ये अभी तादाद में 17 है, और इनका अमल भी हमने सीखा कि कौन सा काम करते हैं, कौन सा हर्फ किस लिए इस्तेमाल होता है। और अगर आप कोशिश करें, थोड़ी बहुत अरबी से आपकी वाकफियत हो या दिलचस्पी हो, तो आप छोटे छोटे जुमले बनाएं, या जुमले भी ना बनाएं तो कम से कम इनको एक लफ्ज़ के सामने, एक इस्म के सामने दाखिल कर दें, और फिर वो हमें भेज दें कमेंट बॉक्स में, व्हाट्सएप पे भेज दें, ताकि हम उसको देख सकें कि आपने इस दर्स को किस हद तक समझा है। और अगर मौका मिला या ज़रूरत महसूस हुई तो फिर एक बार इसी दर्स को एक नए अंदाज में आपके सामने पेश किया जाएगा। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि आप घर में भी थोड़ा काम करें, इस लेसन को, इन हरफ अजार को या तो जुमलों में, छोटे छोटे जुमलों में इस्तेमाल करें, या फिर कम से कम ऐसा करें कि कुछ असमा को लेकर उनके सामने ये हरफ अजार डाल दें, जैसे इला बैत के साथ आएगा वगैरह। इसी तरह अला कहाँ पे लगेंगे, खदा, हाशा, अदा, खला कहाँ पे हम इस्तेमाल करेंगे, कसम कस किस की ले सकते हैं, तो वो चीज़ें आप करके हमें भेज सकते हैं हमारे व्हाट्सएप नंबर पर, तो हम उसकी तस्हीह करके जहाँ पे ज़रूरत हो आपकी हौसला अफज़ाई करते रहेंगे। और उम्मीद है कि आप भी हमारी हौसला अफज़ाई के लिए इन दुरूस को अच्छे से समझेंगे, लोगों तक पहुँचाएँगे, खुद भी देखेंगे औरों को भी दिखाएंगे। ये एक ऐसी ज़बान के दुरूस हैं जो सिर्फ अरबी ज़ुबान के तालिब इल्मों के लिए नहीं ज़रूरी है, बल्कि पूरी मुस्लिम उम्मत के फ़ायदे के लिए है। इसलिए कोशिश करें कि जिसके पास भी ये दर्स पहुँचे वो दूसरों तक पहुँचाएँ। कुरान में हज़ार हबार इन हरूफ जार का इस्तेमाल हुआ है। इंशाल्लाह अगर आपको ये समझ में आएंगे और इसको आप आगे भी लोगों तक पहुंचाएंगे ताकि वो भी इसको समझ सकें, तो इंशाल्लाह ये हमारे लिए अजर सवाब का बाइस बनेगा। और उम्मीद करता हूँ कि आप इस दर्स को जहाँ तक हो सके लोगों तक पहुंचाएंगे, खुद भी सीखेंगे औरों को भी सिखाएंगे, क्योंकि हदीस में है अद्दाल अला खैर कफाइली ही, खैर की तरफ रहनुमाई करने वाला भी खैर करने वाले के बराबर होता है। तो उम्मीद है कि आप इन दुरूस को ऐसे ही सराहते रहेंगे, और इंशाल्लाह एक और दर्स लेकर बहुत जल्द ही आपके सामने हाजिर होने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।